अच्छे होंगे। आज का टॉपिक बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए हम आज का अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा एच। एंड व्हाट इज द साउंड ऑफ एच? एच का साउंड है ह। एच ह, मेरे साथ बोलेंगे एच ह, एच ह। चलो पिक्चर की तरफ चलते हैं। एच ह, हाउस। व्हाट इज फर्स्ट पिक्चर? हाउस। एच ह, हाउस। नेक्स्ट वन, hat. H her hat. H her hat. Very good. Next. चलो थर्ड पर चलते हैं। H her hand. Very good. Next. H her hand. Next one is heart. H her heart. H her heart. चलो एक बार क्विक रिवाइज करते हैं। H her house. H her hat. H her hand. H her heart. Very good. अच्छे से रिवाइज करें, अच्छे से पढ़ें और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।